अस्सलाम वालेकुम, वेलकम। और अभी हम हैं टूल शॉप में। इससे पहले हम थे डीजल ट्रांसफ़र शॉप में और उससे पहले कैरी शॉप में। तो अभी टूल शॉप में हमारे जो यहाँ पे मेन काम है, डिफरेंट पूरे जो लोकल शॉप में यहाँ पे टूल्स की सप्लाई है। आपकी लेथ कटिंग टूल्स हैं, आपकी मिलिंग कटिंग टूल्स हैं, ड्रिल्स हैं, जितने भी यहाँ पर टूल्स बन रहे हैं वो इसी टूल शॉप में बन रहे हैं। तो इस टूल शॉप के डिफरेंट सेक्शन हैं। हम अभी आज हमारे पास जो फर्स्ट सेक्शन है ये हमारे पास है मिलिंग का। ये मिलिंग सेक्शन है। यहाँ पर मिलिंग सेक्शन में हमारे पास 3 से 4 मशीनें पड़ी हुई हैं, जिसमें हमारे पास 2 इन वर्किंग है। और मिलिंग सेक्शन के बाद हमारे पास सेकंड जो हमारे पास ये मिलिंग सेक्शन है। उसके आगे हमारे मुझ में आना है जगह हमारे पास आगे शेपर मशीन है। और उसके बाद हमारे पास आगे इससे लेथ मशीन है। लेथ मशीन के बाद हमारे पास सबसे लास्ट में स्टोर है। और इसके अलावा साइड पे हमारे पास लिफ्टिंग का और ग्लेज का सेक्शन है, इसको हम बाद में कवर करेंगे। तो आज हमारे पास सबसे पहले हमारे पास इस तरफ ये मिलिंग है, यूनिवर्सल मिलिंग कहते हैं इसे, यूनिवर्सल मिलिंग मशीन। इसमें क्या हो रहा है कि इसमें हमारे पास जो हमारी ड्रिल बिट बनती है वो इस पर बनती है। और यहाँ पे ड्रिल बिट हमारे पास वर्क पीस लगा हुआ है। इसकी मूवमेंट है, हमारे पास बेड मूव होता है, यूनिवर्सल है इसीलिए क्योंकि हमारे पास जो इसकी बेड है 360 पे मूव कर सकते हैं। और इसका जो टूल है एक ही एक्सिस में लगा हुआ है, ये टूल मूव नहीं करता, लेकिन हमारे पास जो बेड है 360 में मूव करता है, इसीलिए हम यूनिवर्सल मिलिंग कहते हैं सर। बस टूल शॉप में हमारे जो सेक्शन आज जो हम कवर करेंगे वो हमारे पास है मिलिंग सेक्शन। मिलिंग सेक्शन में हमारे पास ये बहुत पुरानी है, ये न्यूमेरिक नहीं है, कंट्रोल जो है गियर सिस्टम है। गियर के जरिए से कंट्रोल कर रहे हैं, इसमें लेकिन जो हमारे पास चल रही है मशीन वर्क पीस लगा हुआ है। वर्क पीस अपनी पोजीशन को एक चेंज नहीं करता, वो बिल्कुल एक पोजीशन है। ये बैकवर्ड और फॉरवर्ड मूवमेंट है, जिसके बाद कटिंग होती है। उसके बाद हमारे पास जो शेपर मशीन कंट्रोल है, कंट्रोल में सबसे पहले हमारे पास आ जाता है दीवार लीवर। ये ऑन ऑफ का लीवर है, यहाँ से हम उसको ऑन या ऑफ करते हैं, इसके साथ हमारी मोटर है। उसके बाद सेकेंड में हमारे पास आ जाता है गियर। किसी भी मशीन में जो पावर होती है उसकी वो गियर को ऊपर करती है, कितने उसके गियर है, कितने उसका पावर है। इसमें हमारे पास 6 गियर है इसमें, और गियर में जो कंट्रोल कर रहे हैं यहाँ पे ये हमारे पास गियर लीवर है। इसके ऊपर लोड डाला हुआ है, क्योंकि ये पाकिस्तानी मशीन है, ये लोड कैसे नहीं करती, तो ये ख़राब
या उसको ठीक करने के लिए इसमें लोड डाला हुआ है। सेकेंड सिस्टम हमारे पास ये रिवर था, ये ऑन ऑफ का था, ये खराब हो गया, मतलब ये नहीं करता, ये हमारे पास यूज़ करते हैं। सेकेंड पे हमारे पास ये फीड सिस्टम है। फीड सिस्टम जो मशीन का फीड सिस्टम होता है वो होता है कि आपने कितने का कट लगाना है, कितने mm का कट लगाना है, 6 mm का, 2 mm का, 3 mm का, जितना आपने ज़्यादा बड़ा कट लगाना है उसके हाथ से आप यहाँ से स्पीड आप सेट कर देते हैं। ये स्पीड 1000 में होती है, मतलब मिलीमीटर में होती है। उसके बाद जो हमारे पास मशीन का कंट्रोल है, सेकंड वन पे, थर्ड वन पे, वो इसकी डायरेक्शन कंट्रोल आप जो इसकी डायरेक्शन है वो आप कैसे करें। डायरेक्शन के लिए हमारे पास पावर स्लाइड, ये वाली इससे क्या होता है, इससे हम टेपर लगा सकते हैं। क्या लगाते हैं, टेपर टेपर? एंगल अच्छा, ये वाली मुझे नहीं पता, लेकिन